بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين سورة صافات کی ان آیات کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ فرمایا ہے۔ حضرت یونس علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے برگزیدہ پیغمبروں میں سے ہے اور ان کے واقعے سے ہمیں بڑی عبرت کا سامان فراہم ہوتا ہے، اسوہ اور نمونہ ہے حضرت یونس علیہ الصلاۃ والسلام مومنوں کے لیے۔ فرمایا وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور یونس رسولوں میں سے ہے۔ اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ، جبکہ وہ ایک بھری ہوئی کشتی کی طرف بھاگ کر گئے۔ اِذْ أَبَقَ، أَبَقَ سے تعبیر کیا، ابقا کہتے ہیں غلام کے اپنے آقا سے بھاگ جانے کو، تو ان کے لیے کیوں یہ ایسا تعبیر استعمال کی؟ وہ بھاگ گئے اور ایک بھری ہوئی کشتی میں جا کر بیٹھ گئے جو پر تھی سواروں سے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بستی کی طرف بھیجا تھا حضرت یونس علیہ الصلاۃ والسلام کو، اس کا نام تھا نینوا، بستی کا نام تھا نینوا۔ تو حضرت یونس علیہ الصلاۃ والسلام نے دعوت دی، قوم کو بلایا اللہ کی طرف، شرک سے بچنے کی تلقین فرمائی، قوم نے نہیں مانا، بہت سمجھایا نہیں مانا، ان کو غصہ آ گیا اور غصے میں کہہ دیا کہ تمہارے اوپر عذاب آ جائے گا، تم نہیں مان رہے ہو میری دعوت، اللہ تعالیٰ کی توحید کا اقرار نہیں کر رہے ہو، شرک سے باز نہیں آ رہے ہو، تمہارے اوپر عذاب آ جائے گا، اور غصے میں چلے گئے وہاں سے۔ اسی کا واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ وہ بھاگ گئے۔ تو اس کو اس لیے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے دعوت دینے کے لیے بھیجا تھا، تو یہ کیوں کہا کہ عذاب آ جائے گا؟ آپ کا کام تھا دعوت دیتے رہتے، دعوت دیتے رہتے، دعوت دیتے رہتے۔ جب ہم کہتے کہ عذاب آنے والا ہے تب کہتے تم، جب ہم کہتے تم یہاں سے نکل جاؤ، جیسا کہ اور پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ نے کہا، لوط علیہ الصلاۃ والسلام سے کہا کہ بس اب اس قوم پر عذاب آنے والا ہے، یہ قوم بہت بری ہے، خبیث ہے، اور یہ باز نہیں آ رہی ہے اپنے گناہوں سے، اور تم اپنے مومنوں کو نکال لو، ان کے اوپر عذاب آئے گا۔ پتھر برس گئے ان کے اوپر، قوم لوط کے اوپر۔ حضرت لوط علیہ السلام کو اشارہ ہوا، انہوں نے اپنی قوم کو نکال لیا راتوں رات۔ نوح علیہ الصلاۃ والسلام کو اشارہ ہوا، کشتی بناؤ، یہ سب ڈوبنے والی ہے، انہوں نے اللہ کے حکم سے ایسا کیا۔ تو حضرت یونس علیہ الصلاۃ والسلام سے یہ جو ہے اجتہادی عمل پیش آ گیا، جو فطرت بشری کے تحت کہ غصے میں آ گئے اور یہ کہہ دیا کہ عذاب آ جائے گا اور چلے گئے۔
तो अल्लाह ताला को इस पर नाराज़गी हुई, अल्लाह ताला नाराज़ हुआ। अल्लाह की ज़ात वराउल वरा है, वो सब हाकिमों का हाकिम है, सब उसके बंदे हैं, अंबिया भी उसके बंदे हैं, अवलिया भी उसके बंदे हैं, सिद्दीकीन भी उसके बंदे हैं, शुहदा भी उसके बंदे हैं, सालिहीन भी उसके बंदे हैं, वो सब से बड़ा है। अंबिया आम इंसानों की तुलना में तो बहुत ऊंचे हैं, बहुत ऊंचे हैं, लेकिन अल्लाह के तो बंदे हैं, अल्लाह के तो वो भी बंदे हैं। अल्लाह ताला उनके ऊपर भी नाराज़ हो जाता है, अल्लाह ताला उनकी भी पकड़ कर लेता है, और अल्लाह ताला तो सबका बादशाह है, तो अल्लाह ताला ने इसको पसंद नहीं फरमाया। इधर ये हुआ कि कौम जो है वो घबरा गई, जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम गए गुस्से में आकर और ये धमकी दी कि अजाब आ जाएगा, कौम घबरा गई और उनके होश उड़ गए। फिर अहले अकल ने उनको समझाया, सही कह रहे थे यूनुस और मान लेना चाहिए, तो सब मान गए अल्लाह ताला की तरफ से। दिखाना था अल्लाह ताला को कि देखो मैं हूँ हिदायत देने वाला और किसी को कुछ कहने का हक़ नहीं है। दाइयों के लिए नमूना है, बहुत सारे दाई क्या करते हैं, दावत देते हैं। एक आदमी के पास तीन बार गए नहीं बुलाया, तुम थोड़ी मानोगे, तुम तो जहन्नम में जलोगे ना जब ही मानोगे, ऐसे कह देते हैं, ये गलत है। तुमको क्या हक है जहन्नम में कौन जलेगा कौन नहीं जलेगा, बस आपका काम है समझाते रहो, चाहे सालों गुजर जाए, उम्र गुजर जाए, लेकिन किसी के ऊपर जहन्नम का टिकट भी ना दो, ना किसी को जन्नत का टिकट दो, ये तो अल्लाह ताला के हाथ में है। तो पूरी कौम जो है वो सहरा में निकल गई, उन्होंने छोटे छोटे बिलबिलाते बच्चों को अपनी माँ से जुदा कर दिया अल्लाह की रहमत को मुतवज्जे करने के लिए, चौपायों को ले गए, गायों को ले गए, बैलों को, भैंसों को, ऊँटों को ले गए, और माँ को और बच्चे को जुदा कर दिया, और सहरा में सब लोग चले गए, बच्चे भी रो रहे हैं, माएँ तड़प रही हैं अपने बच्चों के बगैर, और सब अल्लाह ताला के सामने इल्तिजा करने लगे, आहुजारी करने लगे, तौबा कर ली कि अल्लाह ताला हमने तेरे बंदे की बात नहीं मानी, हमें माफ़ कर दीजिए। तो अल्लाह ताला को रहम आ गया, अल्लाह ताला ने उनका ईमान कबूल कर लिया, क्योंकि अभी अल्लाह ने फैसला नहीं किया था अज़ाब का। और अल्लाह ताला ने इसको कुरान में भी ज़िक्र फरमाया कि यूनुस अलैहिस्सलाम की बस्ती अलग है, कि सारी बस्तियाँ वो तबाह हो गई, नबी की बात नहीं मानी, यूनुस की बस्ती ने मान ली, वो यूनुस अलैहिस्सलाम के जाने के बाद भी मान ली, वरना सारी बस्तियाँ तबाह कर दी गई। वो ईमान लाए तो हमने फिर उनको नवाजा और उनको अज़ाब से छुटकारा दे दिया हमने, फिर हमने अज़ाब टाल दिया हमारा। तो इधर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम गए कश्ती में बैठ गए जाकर, उसी का जिक्र है कि वो भाग कर आ गए। अल्लाह ताला ने इसे कहा, गुलाम आका से भाग जाता है, गोया कि हमारी इजाज़त के बगैर गए तो हमसे चले गए भाग कर, और कहाँ बैठ गए, मशहून भरी हुई कश्ती में, वो सवारों से लबरेज थी, तो उसी में बैठ गए, बिठा लिया लोगों ने, अच्छे नबी की शक्ल सूरत और शराफत का पेकर होते हैं और सलाह और नेकी उनके चेहरे से हुवेदा होती है, सबने कहा आ जाओ, एक आदमी की तो गुंजाइश हो ही जाती है, हालांकि फुल थी कश्ती, नो सीट, कोई सीट नहीं थी, लेकिन बिठा लिया, बैठ जाओ तुम तो फसा हम अफका नमीन अलमुदहादी, अब वो बीच में गिरदाब में फंस गई, मोजों में हिचकोले लेने लगी, ज़्यादा सवार थे वो, मोजों में हिचकोले लेने लगी कश्ती। अब लोगों ने कहा, मल्लाहों ने कहा जो उस कश्ती के माहिरीन थे, ये कश्ती ज़्यादा भर गई है, ओवर लोड हो गई है, और एक आदमी को तो इसमें से निकालना पड़ेगा, वरना तो सारी कश्ती गर्क हो जाएगी, एक आदमी को निकालना पड़ेगा। तो कुरान अंदाजी की, फसा हमा कुरान में शिरकत की उन्होंने, फकान अमीन अलमुदहदीन, कुरान में इन्हीं के ऊपर कुरान निकला, कुरान इन्हीं के नाम आया कि यूनुस को निकाला जाए, तो इनका नाम आया एक बार,
लोग कहने लगे नहीं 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 दूसरी बार करो, इनको नहीं फेंकना चाहिए कुश्ती। दूसरी बार किया वो भी उन्हीं का नाम आया, नहीं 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 तीसरी बार करो, तीसरी बार में फिर उन्हीं का नाम आया। तो यूनुस अलैहिस्सलाम की ये लोग तो डाल नहीं रहे हैं, ये लोग तो घबरा रहे हैं और सब कश्ती हलाक हो जाएगी। तो नबी तो बहुत ही रहीम होता है, शफीक होता है, शराफत का पुतला होता है। कहा सारे लोगों को बचाना है, एक जान है या सारे लोगों की जान है, तो देखा जाएगा अल्लाह के हुक्म से वो कूद गए खुदी। तो कश्ती दरिया का बीच, समुंदर बहर, बहर का बीच है, समुंदर का बीच में है। तो अल्लाह ताला ने उधर मछली को हुक्म दिया, फल्तक़महुल हूत वहुव मुलीम, मछली को हुक्म दिया कि मछली ये मेरी अमानत है, इसका बाल बीका नहीं होना चाहिए, इसको अपने पेट में रखना और इसकी हिफाजत करना, इससे एक अमल सरजद हुआ है, इसलिए ये सब इनको अल्लाह तबारक व ताला ने ये सब दिन दिखाए हैं और अल्लाह ताला तंबी फरमा रहा है। लेकिन ये मेरे नबी हैं, बरगुजीदा नबी हैं, मैं इताब कर रहा हूँ लेकिन तुम्हें इसकी हिफाजत करना है। फल्तक़महुल हूत, मछली ने उनको अल्लाह के हुक्म से निगल लिया और कोई बाल भी का नहीं होने दिया, साबुत निकला। वहुवा मुलीम, और अल्लाह ताला फरमा रहा है उन्होंने ऐसा अमल किया था जिस पर उनको हमने मलामत की। वहुवा मुलीम फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब, अब इसके बाद है कि अगर वो तस्बीह पढ़ने वाले न होते, फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन, अगर यूनुस तस्बीह पढ़ने वाले न होते, ललबिथ फी बत्निहि इला यौमि युबअसून, तो वो मछली के पेट ही में रहते क़यामत तक। लेकिन उन्होंने वहाँ अल्लाह ताला का नाम पुकारा, उसका जिक्र 17वें पारे में सूरह अंबिया में है, वज़न्नूनी इज़्ज़हबा मुग़ाज़िबा, के मछली वाले को याद करो, मछली वाले पैगंबर को, जबकि वो गुस्से में चले गए। फ़ज़न्ना अल्लन नक़दिर अलैही फ़नादा फ़िज़्ज़ुलुमात, गुस्से में चले गए और अल्लाह ताला के इशारे को भी नहीं उन्होंने इंतज़ार किया और चले गए। फ़नादा फ़िज़्ज़ुलुमात, और फिर वो मछली ने उनको निगला। तो तह बतह तारीकी ही तारीकी थी, मछली की तारीकी, मछली के पेट की तारीकी, समुंदर की तारीकी, रात की तारीकी, तारीकियों में अल्लाह का नाम लिया और अब नबी को तनब्बुह हो गया, तौबा की तरफ उन तौबा की तरफ मुतवज्जे हुए और कहने लगे ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, ए अल्लाह कोई माबूद नहीं है आपके अलावा, कोई भी इबादत के लायक नहीं है। ये है इसमें नुक्ता है, ला इलाहा इल्ला अंता ये क्यों पढ़ा, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह वही ला इलाहा इल्ला अंता, इल्लल्लाह की जगह अंता के लिए, अंता तो डायरेक्ट अल्लाह को खिताब कर दिया, कोई माबूद नहीं है सिवाय आपके, इल्लल्लाह कहते हैं सिवाय अल्लाह के, तो कलमा है। तो कलमा पढ़ा मतलब तौहीद ही नजात देती है इंसान को, अगर परेशानियां भी आएंगी, मुसीबतें आएंगी, तो तौहीद का हवाला दोगे कि हम तौहीद के कायल हैं, आपकी वहदानियत का एतराफ करते हैं, आपका इकरार करते हैं हम, तो अल्लाह ताला बचा लेगा। परेशानियों में भी बचने का एक ही इलाज है कि वहदानियत को अपना लो, वहदानियत का हवाला दो, अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक तेरी जात पाक है, तस्बीह पढ़ रहे हैं सुभानक, सुभान अल्लाह के मायने में खिताब कर रहे हैं अल्लाह ताला से, आपकी जात पाक है, बेऐब है, कोई नक्स नहीं है, इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन मैं जालिमों में से हो गया। नबी अपने कसूर का एतराफ़ कर लेता है, इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, अल्लाह के सामने सबको एतराफ़ करना चाहिए और जो एतराफ़ करेगा तौबा करेगा वही अल्लाह ताला का मुकर्रब होगा, अल्लाह का प्यारा होगा। नबी ने कह दिया आप बेऐब हैं, कोई नक्स नहीं है, मैं जालिम हो गया अल्लाह ताला, तो फनज्जैनाहु मिनल गम, हमने उनको गम से नजात दे दी। फिर मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ अक़वाले, 3 दिन रुके पेट में, कुछ ने कहा 40 दिन रुके, कुरान में कोई सराहत नहीं है, किसी मुफस्सिर ने कहा कि बस सुबह से शाम तक या एक पहर रुके ज़्यादा दिन, बहरहाल जितने भी रुके हों अल्लाहु आलम, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। फनबज़नाहु बिल आरा,
उसने किनारे ला करके उगल दिया। वह हुआ सकीम, और वो बिल्कुल हालत ख़राब थी उनकी मछली के पेट में रहने की वजह से। तो इससे पता चला कुछ मुद्दत तो रहे, चाहे 3 दिन ही रहे हों, क्योंकि बीमार जैसे हो गए। वह सकीम व अम्बतना अलैहि शजरतम मिन यक़्तीन, और हमने दरख्त उगा दिया। फिर साया नहीं था वहाँ कोई, जब जहाँ कश्ती ने मछली ने लाकर पटका वहाँ धूप ही धूप थी। तो अल्लाह ताला, और वो बीमार बिल्कुल बेहोश पड़े हुए हैं, और वह सकीम बीमार है, लागर है, कमज़ोर है, चमड़ी पानी की वजह से गल गई है अंदर रहने की वजह से। तो अम्बतना अली शजर तमी यकीन, हमने एक दरख्त उगा दिया उनके लिए, कद्दू का दरख्त उगा दिया या लौकी का दरख्त उगा दिया। शजर तमी यकीन, और मुफस्सिरीन ने लिखा है कि एक नील गाय को अल्लाह ताला ने हुक्म दे दिया, वो आती थी और अपने दोनों पांव चौड़े कर लेती थी, और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उसका दूध पी लेते थे। तो फिर अल्लाह ताला ने कहा वह अरसलना हु इला मिअति अल्फिन अव यज़ीदून, हमने फिर उनको 1 लाख या उससे भी ज़्यादा लोगों की तादाद की तरफ भेजा। तो मुफस्सिरीन के दोनों कौल है, एक कौल ये भी है कि उसी कौम के पास फिर भेजा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को, जिससे भागे थे वो, फिर गए और वो तो ईमान ले आए थे वो, तो फ़ामनू बिही, फिर इनके ऊपर भी ईमान ले आया, उन्होंने इकरार कर लिया कि हम ईमान लाए आपके जाने के बाद, अल्लाह ताला ने हमारा ईमान कबूल कर लिया, बचा लिया अल्लाह ताला ने। वो तो जब अजाब आ जाता है तब ईमान मोतबर नहीं होता, अभी अजाब आया नहीं था। आमनू फमत्तअना हिलाही, फिर हमने उनको फैजियाब किया, उनको मौका दिया, और उनका ईमान अल्लाह ताला के यहाँ मोतबर हुआ। तो इसमें हदीस शरीफ में आया है कि जो बंदा भी किसी मुसीबत में फंसता है और फिर ये दुआ पढ़ता है जो यूनुस ने पढ़ी, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, तो हम उसको नजात देते हैं। लेकिन सिर्फ ज़बान का मंत्र थोड़ी है ये, कुरान शरीफ या शरीयत मंत्र वाली नहीं है। हमारे मुसलमान भाई कुछ सीधे साधे भोले भाले होते हैं, वो मंत्र और झाड़ फूँक ये समझते हैं, नहीं, ये असलन मानी है, मानी से लबरेज है, वो जुमला वो है असलन जो दिल की गहराई से निकले, ला इलाहा इल्ला अंता, आपके अलावा कोई माबूद नहीं है, सुभानक आपकी ज़ात बेआइब है, इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, मैं ज़ालिमों में से हूँ, ये है उसकी रूह। तो दिल से पढ़ेगा वो, तो फिर फरमाया कि हम उसको उस गम से, उस परेशानी से नजात देते हैं। अल्लाह ताला हमें इबरत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।